Once again, I thank you all for joining. I guess we should start the session. We started the recording as well, so people can join us along with it. Kindly, sir, please start the session. जी अस्सलाम वालेकुम। स्क्रीन शेयरिंग अलाउ नहीं है अभी तक, काइंडली वो अलाउ करें तो मैं स्टार्ट करता हूँ। जी स्क्रीन शेयर हो रही है आपके पास? यस सर, विजिबल है आपकी स्क्रीन। बिल्कुल ठीक है, तो जस्ट हम स्टार्ट करते हैं। चलें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम टू ऑल द स्टूडेंट्स दैट आर डूइंग द मास्टर्स विद हमदर्द एंड ऑल अदर पार्टिसिपेंट्स दैट आर हेयर। सो टुडे आवर टॉपिक इज रिलेटेड टू द बज़वर्ड CTBCM। इट्स गोइंग ऑन नाउअडेज़। Everyone is talking about, and you are seeing this word in the newspaper as well. So I want to explain some basics behind the CTBCM, that what are the type of electricity markets, because we should know the types, then we can only understand what is CTBCM. So a little bit introduction of myself. I am also an electrical graduate from NED and have working experience of around 12 years from K Electric, NTDC, Siemens, etc. And currently now I'm serving Amreli Steels and doing work on renewable projects. So this is my brief introduction, and you can follow me on LinkedIn or add me on LinkedIn with this ID is displaying here. But you can also search Abu Bakr Ismail there, and we can connect in future if you have any question related to the topic or any other thing related to the power systems or the renewables. So CTBCM is the abbreviation of competitive trading bilateral contracts market. Dekhne mein bada mushkil sa koi word lagta hai ki yaar pata nahi kya cheez hai, but generally isko hum keh sakte hain ki ye wholesale electricity market model hai Pakistan ka, jisko ye naam diya gaya hai. But jab agar aap isko theory mein generally padhenge to इट मीन्स होल सेल इलेक्ट्रिकसिटी मार्केट मॉडल। होता क्या है होल सेल, हम अभी आगे इसको एक्सप्लेन करते हैं। सो थोड़ा सा बैकग्राउंड, होप सो हमारे पास यहाँ पे इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स बैकग्राउंड के ही लोग हैं ज़्यादा, बट स्टिल हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि हमें पता है कि यार स्ट्रक्चर ऑफ पावर सिस्टम जो है वो क्या है। हमारा एक तरफ जनरेशन होती है, जनरेशन को हम स्टेप अप करते हैं, स्टेप अप करके हमारे पास ट्रांसमिशन आ जाती है, ट्रांसमिशन से फ्लो होते हुए हमारे पास हमारे एरियाज के नज़दीक आती है इलेक्ट्रिसिटी, एंड देन इट अगेन स्टेप डाउन फ्रॉम द सबस्टेशंस, एंड फाइनली दैट्स कॉल्ड डिस्ट्रीब्यूशन, और वो हमारे घरों तक आ जाती है या इंडस्ट्रीज तक चली जाती है। तो ये एक बेसिक स्ट्रक्चर है पावर सिस्टम का, वी नो दैट। और आवाज़ आपको नहीं आ रही, ये सरमत का मैसेज है आई थिंक। सरमत बाकियों को तो आवाज़ आ रही है, सो यू कैन रिकोनेक्ट। सो जो हमारा पावर सिस्टम स्ट्रक्चर है, जैसा कि हमने बोला कि जनरेशन, जनरेशन के बाद ट्रांसमिशन एंड देन डिस्ट्रीब्यूशन, तो उसमें हमें पता है कि यार कुछ कंपनीज ऐसी हैं जो कि जनरेशन में इन्वॉल्व होंगी, जिनको जो कि अलग अलग हो सकती हैं ड्यू टू टाइप्स, ऑनरशिप एंड नेचर। लाइक कुछ रिन्यूएबल हो सकती हैं, कोई थर्मल हो सकती हैं, कोई गवर्नमेंट ओन्ड हो सकती हैं, कुछ IPPs हो सकते हैं। तो दैट द सेगमेंट ऑफ जनरेशन, एंड देन वी हैव ट्रांसमिशन कंपनीज। लाइक इन पाकिस्तान वी हैव NTDC मेनली, that is dealing with 220 kV and 500 kV, and then we have also the K Electric have some their own license in Karachi for the transmission, and then we have distribution companies like DISCOs, HESCO, LESCO, and K Electric also have
discos rides in Karachi. And consumer, finally, there are different types, but some like industrial customers, commercial and residential customers. But back of that, there is some other players that directly do not operate the things, but that makes the legislations or the rules, that is policymakers, governments like power ministry, and the regulator who is regulate the overall power market. But this we will explain later, that what are the detailed function of these different identities. Now the next point is how we define electricity as a commodity, because electricity is a very different thing as per the nature. Like if I say it is a commodity, what is commodity? Like, for example, a ton of a wheat, or you can purchase a 1 kg of apples. So there is a different type of commodities. The difference mainly is you can bring them like aap gaye aur aapne ek shopper mein bhar ke le aaye yaar ye apples to aa gaye, but bijli aap is tarike se nahi la sakte. Matlab agar aap batteries mein kuch limited la bhi rahe hain to it's too expensive. To commodity mein bijli bahut different hai as compared to koi bhi aur cheez jo ki hum normally khareed rahe hain. Ek aur question ye aata hai ki yaar wo electricity ko hum define kaise karenge. Main uska a volt of electricity, usko volt mein khareedunga, usko ampere mein khareedunga, usko megawatt mein khareedunga, usko megawatt hour mein khareedunga. So there are different units, and hope so if we all are background having engineers, so we have in the theory we have learned what is volt, what is ampere and all other things. But if you see your bills, the bills came in megawatt, kilowatt hours, or we can say megawatt hours. So this is called energy. We are consuming the energy, megawatt hours, and megawatt is basically the capacity usually we need to meet the peak demands. So agar humme se sare residential customers hain, to residential mein sirf hame kilowatt hours pe billing hoti hai. So we don't know ke yaar uspe capacity ka kya role hai, but just energy. But agar aap industry ko dekhenge to industry mein two part billing hoti hai. Ek unke sath kilowatt mein bhi kuch unke upar fixed charge aata hai. That is usually called MDI, maximum demand indicator. Matlab obviously wo aaj ka topic nahi hai, but just simply thoda sa usko background hum le rahe hain. Aur kuch aapki jo bill aata hai wo aata hai aapke paas kilowatt hours mein. So basically jab hum usko as a commodity define karte hain to usme two different things evolve. One is called capacity, jisko hum megawatt mein measure kar rahe hain, and one is called energy, jisko hum megawatt hours mein measure kar rahe hain. सो क्योंकि हम इलेक्ट्रिसिटी मार्केट को डिफाइन कर रहे हैं तो हमने एक इलेक्ट्रिसिटी की एक जरा सी बेसिक देख ली है. नाउ वी आर मूविंग टू मार्केट्स. सो दो हमें दोनों वर्ड्स क्लियर हो जाए कि यार इलेक्ट्रिसिटी ये है और मार्केट्स ये हैं, देन वी मूव ऑन. सो मार्केट्स क्या है? मार्केट एक सिंपल एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे बायर्स और सेलर्स आते हैं और आपस में ट्रेड करते हैं. फॉर एग्जाम्पल वो मार्केट आपके लोकल मोहल्ले की एक दुकान भी हो सकती है कि आपने कोई चीज़, आपने सिंपल 1 liter ऑफ मिल्क खरीदना है तो आप अपने दूध वाले के पास जाते हैं. इट्स लाइक अ मार्केट, वहाँ पे उसकी शॉप है, वो सेलर है, आप बायर हैं, आप उससे जाके वो चीज़ खरीद लेते हैं, वो वही चीज़ बेच रहा है, आपको उसी चीज़ की जरूरत है. दिस इज कॉल्ड मार्केट. सिंपल, वन साइड इज सप्लाई एंड वन साइड इज डिमांड. द अदर थिंग इज मार्केट्स की सम डिफरेंट टाइप्स हैं और उसके दो एक्सट्रीम्स हैं. वन एक्सट्रीम इज कॉल्ड मोनोपोली एंड वन एक्सट्रीम इज कॉल्ड परफेक्ट कॉम्पिटिशन. सो मोनोपोली में आपको पता है, जैसे कि खास तौर पे हम यहाँ पे के इलेक्ट्रिक को सब लोग बात करते हैं या डिस्कोज हैं, उन सब की मोनोपोली है, हमें एक ही कंपनी है जिससे हमें वो ऑप्शन अवेलेबल है. बट परफेक्ट कंपटीशन का मतलब होता है कि आपको ए उसी चीज़ के लिए अनगिनत या मतलब मे बी इन हंड्रेड्स एक ही चीज़ को सप्लाई कर रहे हो, तो यू कैन से परफेक्ट कॉम्पिटिशन, कि उसमें हर कोई अपनी कॉम्पिटिशन की वजह से बेटर प्राइस ऑफर करेगा, अच्छी चीज़ें ऑफर करेगा, कुछ उसमें यूनिकनेस ऑफर करेगा. सो हम इन मार्केट्स के ऑब्वियसली इन डेप्थ तो अभी नहीं जा सकते, बट एक बैकग्राउंड ये है कि मार्केट में अभी हम खड़े हैं मोनोपोली पे, बट अल्टीमेट टारगेट हमारा इलेक्ट्रिसिटी में भी यही है कि यार हम परफेक्ट कंपटीशन की तरफ मूव हो सकें. तो दिस इज द बैकग्राउंड ऑफ मार्केट. और मार्केट में आपके पास, जैसे कि अभी मैंने डिफाइन किया कि उसके 5 बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं. वन इज कॉल्ड डिमांड, वन इज कॉल्ड सप्लाई, या इसको आप ये भी कह सकते हैं डिमांड मीन्स द कंज्यूमर, सप्लाई मीन्स द सप्लायर. अ प्लेस टू मीट, कोई ऐसी जगह जहाँ पे वो ये डीलिंग कर सकें. वन इज ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम, और अदर जो चीज़ वापस में बेचना चाह रहे हैं, दैट इज कॉल्ड गुड्स. इसकी एक एग्जाम्पल के लिए मैंने 4-5 साइड पे लिखे हैं, जैसे दराज, एम्प्रेस, जोड़िया. मतलब क्या है इसका, जैसे आप दराज, इट्स बहुत ईजी के प्लेटफॉर्म
चेंज होते जा रहे हैं हमारे दिन ब दिन। पहले हम फिजिकली जाके शॉपिंग करते थे, आजकल हमारे लिए बहुत आसान हो गया, हम दराज पे जाते हैं, दराज पे आप कोई भी चीज़ सर्च करें तो उस पर आपको मल्टीपल सप्लायर्स वहाँ पे मिलते हैं जो कि वो चीज़ को सप्लाई कर रहे हैं। तो दराज इज़ लाइक अ प्लेस टू मीट और इट लाइक अ प्लेटफॉर्म, वहाँ पे जो डिफरेंट लोग सेल कर रहे हैं दैट इज़ डिमांड, और हम सॉरी सप्लाई, और जो हम खरीद रहे हैं दैट इज़ डिमांड। बट अल्टीमेटली ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम उसमें क्या है, दराज की कभी अपनी फुलफिलमेंट भी है, मतलब दराज खुद अपने राइडर्स भी आते हैं, दराज ने कुछ जगहों पे TCS से भी एग्रीमेंट किया हुआ होता है, तो TCS एक थर्ड पार्टी के तौर पे एक ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम भी प्रोवाइड करता है, या TCS की तरह और भी लोग हैं जो कि ये सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। एरिया की शॉप होती है तो वहाँ पे हमें ट्रांसपोर्टेशन की अलग से ज़रूरत नहीं होती, हम खुद जाते हैं दुकान पर और खुद जाके खरीद के ले आते हैं। अगर मैं इसी चीज़ पर जोड़िया बाजार चला जाता हूँ, एम्प्रेस मार्केट चला जाता हूँ, दैट इज़ कॉल्ड होलसेल मार्केट, मैं वहाँ चला जाता हूँ तो वहाँ मुझे थोक के हिसाब से सस्ते रेट्स में माल मिल जाता है। तो ये डिफरेंट मार्केट्स हैं जिनको हम समझ सकते हैं कि यार नॉर्मली हम चीज़ें इस तरीके से खरीदते हैं, और इलेक्ट्रिक सिटी थोड़ी सी डिफरेंट है, वो कैसे है वो हम और आगे बढ़ते हैं। अच्छा, किसी का क्वेश्चन हो तो वो हैंड रेज कर सकता है, फिर हम कोई मतलब सूटेबल टाइम पे उसको साथ ले लेंगे, होप सो, क्योंकि टाइम लिमिटेड है, हमें काफ़ी कुछ कवर करना है। सो बैकग्राउंड ये है कि सिंस 100 ऑफ ईयर्स जब से इलेक्ट्रिक सिटी स्टार्ट हुई है, सो दिस इज़ ट्रीटेड एज अ मोनोपोली, और उस टाइम का तरीक़ेकार यही था क्योंकि मोस्ट इकोनॉमिकल वे समझा जाता था कि इट इज़ इकोनॉमीज ऑफ स्केल, कि अगर आप, क्योंकि ऑब्वियसली जब आप आज से 50, 60, 100 ईयर्स बैक जाएंगे तो इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड कुछ भी नहीं थी, और आज जितनी हो चुकी है उनसे शायद कोई 500-600 गुना बढ़ चुकी है डिमांड। तो उस टाइम पे बहुत ही लिमिटेड सप्लायर्स के साथ, बॉडी लिमिटेड पावर प्लांट्स के साथ आपके पास ये चीज़ सूट नहीं करती थी कि यार उसको अलग अलग लोग लगाएं। बट अनटिल 1980s जब काफ़ी ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी इवॉल्व हो गई और आपके पास डिफरेंट टेक्नोलॉजीज भी इन हो गई, तो उसके बाद इकोनॉमिस्ट ने इसके ऊपर भी डिस्कशन स्टार्ट की कि वी हैव टू डील इट लाइक अ कमोडिटी सो दैट इसकी भी प्राइसेस कम आ सके, क्योंकि मोनोपोली में एक सिंगल प्लेयर है, वो अपनी मर्जी से आपको चार्ज कर रहा है और उसकी एफिशिएंसीज भी अच्छी नहीं होती, तो हमें उसको अब डिग्रेड करना है, पीछे करना है, और अब हमें इसमें एफिशिएंसीज को इन करना है। इसी तरह आपके पास जो इलेक्ट्रिसिटी में जो डिफरेंस है कमोडिटी में वो ये है, कुछ मैंने यहाँ पे लिखे हैं जैसे कि हमने डिस्कस किया, किलोवाट आवर आपके पास शेल्फ पे स्टैक नहीं हो सकता किसी दुकान पे, जैसे कि आप जाके बोलते हैं यार 1 किलो मिर्चें दे दें, कोई आटा दे दें, कुछ भी दे दें, एक टीवी LED, बट इट्स नॉट लाइक दैट। अगर अल्टीमेटली बैटरीज हैं भी तो वो अभी इतनी एक्सपेंसिव हैं कि आप उसके ऊपर जाना वायबल नहीं है। सेकेंड थिंग ये कि इसमें हर वक्त आपको न्यू फैसिलिटीज़ में इन्वेस्ट करना पड़ता है। आपको पता है यार, आज पहले किसी ज़माने में सिंगल साइकिल था, कंबाइन साइकिल आ गया, रीन्यूबल आ गया, सोलर में नई टेक्नोलॉजी आ गई, विंड में नई टेक्नोलॉजी, डेली के लिहाज से चीज़ें टेक्नोलॉजी बढ़ रही आगे, तो हमें नई चीज़ों पे इन्वेस्टमेंट करनी पड़ती है। सेकंड थी कि आपके पास पुरानी फैसिलिटीज़ रिटायर भी होती जाती हैं, कि मतलब एक पावर प्लांट है उसकी लाइफ है 30 साल, तो ऑब्वियसली आफ्टर 30 ईयर्स यू हैव टू इन्वेस्ट फॉर एनी न्यू इक्विवेलेंट प्लांट। और आपके पास इसी तरह कुछ फिजिकल कंस्ट्रेंट्स होते हैं इसमें, जिसको बैलेंस ऑफ सप्लाई एंड लोड कहते हैं, उसको हम नेक्स्ट स्लाइड पे और डिस्कस करते हैं। और नेक्स्ट थिंग इज़ रिलायबिलिटी, कि आपको पता है कि जैसे पाकिस्तान में आज से आई थिंक 1.5-2 साल पहले एक बार ब्लैकआउट भी हो गया, उससे पहले भी कई बार हुए, कि अगर आप रिलायबिलिटी नहीं होगी तो ऑब्वियसली आपका पूरा सिस्टम कोलैप्स कर जाएगा। अच्छा, बैलेंस ऑफ सप्लाई एंड लोड पे इसका जो सबसे एक डिफरेंट बेसिक डिफरेंस है एज अ कॉमोडिटी, आपके पास ऐसा नहीं होता कि किसी भी और कॉमोडिटी में लाइव आपको डिमांड एंड सप्लाई बैलेंस करनी हो, ये सिर्फ आपको इलेक्ट्रिसिटी में करनी पड़ती है। जैसे कि ये ग्राफ आपके सामने शो हो रहा है कि नॉर्मली एक दिन का बिहेवियर ये होता है कि सुबह में आपके पास डिमांड कम होती है, और जैसे जैसे रात होती है तो जो इवनिंग टाइम्स होते हैं उसमें आपकी डिमांड बहुत हाई होती है, और फिर वो दोबारा से नीचे गिर जाती है। तो जब आपके पास डिमांड कम है तो आपको इतनी ही जनरेशन सप्लाई करनी है, इतनी ही जनरेशन करनी है जितनी सप्लाई है, और जब डिमांड हाई है तो उतनी जनरेशन करनी है जितनी डिमांड ऊपर चलेगी आपको उसको मीट करने के लिए। अल्टीमेटली अगर आपके पास जनरेशन नहीं होगी तो आपको लोड शेडिंग वगैरह करनी पड़ेगी, जो कि ऑब्वियसली हमारे मुल्क का थोड़ा सा एक प्रॉब्लम चल रहा है। बट ये कि इसमें एक पॉइंट ये होता है कि आपके पास इसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी प्राइसेस जो हैं वो सेम नहीं रहती बैक एंड पे। और पाकिस्तान में अगर आपको मतलब जिनके घरों पर 5 किलोवाट लोड सेंक्शन होता है तो TOU टैरिफ होता है कि दिन में आपको नॉन पीक आवर्स लग रहे होते हैं डिफरेंट टैरिफ है, पीक आवर्स का डिफरेंट टैरिफ है। उसका रीज़न ये होता है कि जब आप दिन में कम डिमांड है तो उसको मीट करने के लिए आप एफिशिएंट जनरेटर्स को यूज़ करते हैं, लाइक न्यूक्लियर, हाइड्रल, कोल एट्सेट्रा, और जब पीक डिमांड आती है तो उसके लिए आपको डीजल, HFO ऐसे जनरेटर्स चलाने पड़ते हैं जो कि उसको मीट कर सके। तो रात में जब हायर पीक पे होंगे तो आपकी कॉस्ट भी हाई हो जाएगी,
दिन में आपकी कॉस्ट भी लो होगी। तो इसकी जो प्राइस इलास्टिसिटी होती है वो बहुत ये इन इलास्टिक है, ये फौरन बहुत जल्दी, मतलब आपके पास जब हाई हो गई है तो डिमांड के साथ, अब आप उसको डिमांड फौरन जीरो नहीं कर सकते, कम नहीं कर सकते, लोगों को यूज तो करना ही करना है। और इतनी हेलो सो ये एक इसके साथ इशू है। इसमें इफेक्ट ऑफ साइक्लिक डिमांड में कुछ दो तीन और चीजें जो इंपॉर्टेंट है वो ये है कि कॉस्ट ऑफ प्रोड्यूसिंग इलेक्ट्रिसिटी जो है वो हर वक्त लोड के लिहाज से चेंज होती रहती है। अगर लोड बहुत कम है तो आपके सबसे सस्ते पावर प्लांट चल रहे होंगे, जैसे जैसे लोड बढ़ता जाएगा आप उससे एक्सपेंसिव पावर प्लांट चलाएंगे तो वो महंगे से महंगा होता चला जाएगा। सेकंड ये कि आपके पास वैल्यू ऑफ मेगावाट आवर कांस्टेंट नहीं है पूरी कोर्स ऑफ द डे, इसका मतलब वही प्राइस की बात है कि अगर आप 7 बजे एक मेगावाट आवर यूज़ कर रहे हैं उसकी डिफरेंट प्राइस होगी, 12 बजे यूज़ कर रहे हैं तो उसकी डिफरेंट होगी विद रिस्पेक्ट टू जनरेशन। नॉट मैं अभी इस पर कोई कंज्यूमर टैरिफ की बात नहीं कर रहा बट के जनरेशन की बात कर रहा हूँ कि अगर मैं एज अ पाकिस्तान का ऑपरेटर हूँ और मैं जनरेटर्स को चला रहा हूँ तो सुबह में जब कम डिमांड पर जनरेटर्स चलेंगे वो सस्ते जनरेटर्स होंगे, जैसे जैसे मैं महंगे जनरेटर्स को इन करता जाऊंगा तो मेरी वैल्यू मेगावाट आवर की या एनर्जी की बढ़ती चली जाएगी। और आ मेगावाट आवर एट पीक टाइम इज नॉट सेम एज मेगावाट आवर एट ऑफ पीक टाइम, सेम हमारे बिलों के अंदर भी अभी ये लग के आता है कि ऑफ पीक टाइम पे एक डिफरेंट टैरिफ है और पीक टाइम पे एक डिफरेंट टैरिफ है। सो वी कैन से इट लाइक कमोडिटी शुड बी मेगावाट आवर एट अ गिवन टाइम। इसमें हमेशा हर स्पॉट प्राइस इसकी डिफरेंस होती रहती है, हर वक्त चेंज होती रहती है जैसे जैसे आप जनरेशन चेंज करते रहते हैं। एक और इसके अंदर जो अभी हमने डिस्कस किया कि जो बहुत ही बड़ा एक बड़ा कीन इशू है वो है सप्लाई एंड डिमांड को हर वक्त बराबर रखना। जैसे कि आपको पता है कि हमारे यहाँ पे जो फ्रीक्वेंसी यूज हो रही है वो 50 हर्ट्ज़ है, और अगर आपके पास सप्लाई ज्यादा हो और डिमांड कम हो तो आपकी फ्रीक्वेंसी जो है वो 50 हर्ट्ज़ से ऊपर जाना शुरू हो जाएगी, 50.05, 50.1, 50.2 लाइक दिस। और अगर आपकी डिमांड ज्यादा हो और सप्लाई कम हो तो आपकी फ्रीक्वेंसी डाउन होना शुरू हो जाएगी। तो आपको फ्रीक्वेंसी हर वक्त 50 हर्ट्ज मीट करनी है, अगर आपकी फ्रीक्वेंसी एक खास लिमिट से अप एंड डाउन होती है तो आपके जनरेटर स्ट्रिप हो जाएंगे। तो इसमें आपके पास जो एक मॉनिटरिंग बॉडी होती है जिसको हम सिस्टम ऑपरेटर कहते हैं वो हर वक्त ये काम करता रहता है कि यार सप्लाई और डिमांड हर वक्त इक्वल रहें आपके, और अगर ये किसी भी वजह से डिसबैलेंस हो जाते हैं तो आपके पूरे सिस्टम को कोलैप्स कर सकते हैं। तो ये एक बहुत ही डिफरेंट चीज़ है एज कम्पेयर टू अदर कमोडिटीज, इलेक्ट्रिसिटी की ये प्रॉपर्टीज है। ट्रेडिशनल इलेक्ट्रिसिटी मॉडल हमारे पास क्या है जो कि हम देख रहे हैं कि यार मोनोपोली जो एक गिवन एरिया है वहाँ पे उन्हीं के पास पावर्स हैं या उन्हीं को लाइसेंस दिया गया है, लाइक हमें पता है लेस्कोज या कराची में के इलेक्ट्रिक वर्टिकली इंटीग्रेटेड थी आपके पास, डिस्कोज में कुछ खत्म हो चुकी हैं, NTDC वगैरह अलग हो गया है, लेकिन कराची में हमें पता है कि के इज डूइंग जनरेशन, के इज डूइंग ट्रांसमिशन, के इज डूइंग डिस्ट्रीब्यूशन, सो इट्स लाइक अ वर्टिकली इंटीग्रेटेड। सो इसमें बहुत बड़े बड़े दो इश्यूज क्या हैं जी, लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी, और दूसरा आपके पास इंटरनल, अगर वर्टिकली इंटीग्रेटेड है तो उसमें आप ओवरऑल प्रॉफिट को मैच कर लेते हैं बट इंडिविजुअली हो सकता है जनरेशन के अंदर क्या प्रॉब्लम है या ट्रांसमिशन में क्या प्रॉब्लम है, और इंटरनल कम्युनिकेशन भी आपके पास काफ़ी वीक होती है। मोनोपोलीज पहले होती क्यों थी, मोनोपोलीज हमें पता है कि बिल्डिंग पावर सिस्टम इज नॉट आसान चीज़ या एक टेक्निकली भी बहुत मुश्किल चीज़ है और उसके लिए कैपेक्स या कैपिटल कॉस्ट भी बहुत हाई चाहिए। तो जैसे कि आपके पास मुझे यहाँ ट्रांसमिशन लाइन डालनी है या एक पावर प्लांट डालना है 400-500 मेगावाट का या कुछ भी, तो उसके लिए एक बहुत ही ज़्यादा पैसे चाहिए। तो स्टार्ट में तो ये काम सारी हर जगह गवर्नमेंट्स ही कर रही थी और उन्होंने इसको आगे लेके चले, बट जैसे जैसे इसके अंदर टेक्नोलॉजी आगे बढ़ती रही है, चीज़ें स्प्लिट होती रही हैं, तो अब ये जाके चीज़ें चेंज होना स्टार्ट हो गई हैं। प्लस ये कि आपके पास ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क को हमेशा से अभी भी एज अ नेचुरल मोनोपोली ही कंसिडर किया जाता है कि लाइक फॉर एग्जाम्पल अगर मेरा पोर्ट कासिम के अंदर कोई पावर प्लांट्स लगे हैं दैट इज़ द हब ऑफ पावर जनरेशन, तो उससे मैं अगर कराची के अंदर सेंटर में बिजली लेके आ रहा हूँ तो मैं अगर वहाँ हर पावर प्लांट से अलग अलग 132 या 220 kV की लाइंस डालना स्टार्ट करूँगा तो इट इज़ वेरी वेरी एक्सपेंसिव। उससे बहुत आसान ये है कि मैं एक बड़ी 220 kV की, मतलब एक विद रिस्पेक्ट टू हायर एम्पेयर रेटिंग एक ही लाइन डालूँ तो दैट विल बी मोर इकोनॉमिकल। सो इसलिए ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन को नेचुरल मोनोपोली कहा जाता है, या डिस्ट्रीब्यूशन में ये सिर्फ वायर बिजनेस की बात हो रही है, सिर्फ तारे डालने की बात हो रही है अभी। तो अगर मैं आपके एक गली के अंदर, अगर आपकी एक गली के अंदर 100 घर हैं और मैं 100 घरों के लिए एक डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर लगाता हूँ और उनको वायर्स देता हूँ, तो अगर एक और कंपनी आती है वो आके 10 घरों को एक अलग ट्रांसफार्मर लगाती है, फिर 10 पे अलग, तो हर एक को
इट्स नॉट वायबल कॉस्ट के एक ट्रांसफार्मर 10 घरों के लिए लगाया जाए फिर 10 के लिए अलग वायरिंग की जाए, तो इसलिए वायर के लिहाज से हमेशा ये कंसिडर किया जाता है कि इट शुड बी एज अ नेचुरल मोनोपली और इसको एक सिंगल इन्वेस्टमेंट के तौर पर ट्रीट किया जाता है। फिर आपके पास ये है कि अब जैसे जैसे आगे बढ़े हैं अब मोनोपली के अंदर चेंजेस आना शुरू हो गई हैं कि यार मोनोपली प्राइवेट और पब्लिक तो थी, प्राइवेट में मोनोपली जो एग्जांपल है के इलेक्ट्रिक है हमारे पाकिस्तान में, और पब्लिक में मोनोपली हमारे पास सारी डिस्कोज हैं जो आपके पास हैं, और उनकी टेरिटरीज हर किसी की डिफरेंट है, किसी की मतलब एरिया बहुत बड़ा है, किसी का थोड़ा छोटा है एंड डिफरेंट है। तो हमारे पास न्यू इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई मॉडल क्या है, वो ये है कि हम इन पब्लिक यूटिलिटीज़ को फुली प्राइवेटाइज, पार्शली प्राइवेटाइज या मैनेजमेंट को प्राइवेटाइज करें ताकि वो एक बिजनेस थिंकिंग के लिहाज से उसमें एफिशिएंसी लेके आए और इन चीज़ों को बेहतर कर सके, कंपटीशन में इन हो सके। सेकंड ये कि अनबंडलिंग हो, अनबंडलिंग का मतलब ये कि जनरेशन ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन अलग अलग होना चाहिए, एक साथ नहीं होना चाहिए। थर्ड आपके पास ये कि कॉम्पिटिशन हम लेके आए कि आपके पास इलेक्ट्रिसिटी को एज अ कॉमोडिटी लेके आए और ऐसी मार्केट्स क्रिएट करें जहाँ पे मुख्तलिफ लोग उसको ट्रेड कर सकें, बिजली को खरीद सकें जाके कोई भी, कि यार ये एक अलग जनरेटर है ये अलग रेट पे बेच रहा है, दूसरा जनरेटर अलग रेट पे बेच रहा है वगैरह, ऐसी की मार्केट्स को क्रिएट किया जाए जो कि पाकिस्तान में ऑब्वियसली अभी नहीं है एंड इसी को क्रिएट कर रहे हैं जिसका नाम CTBCM दिया गया है। और एनर्जी ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन को मोनोपली रखा जाएगा लेकिन इसको रेगुलेटर बहुत ही क्लोजली मॉनिटर करेगा और इसके अंदर एफिशिएंसीज को क्रिएट करेगा ताकि वो कोई भी उसके अंदर वो एक्स्ट्रा चार्ज ना कर सके अपने कंज्यूमर्स को। दिस इज न्यू इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई मॉडल शिफ्ट, और ये कोई मतलब नया नहीं है, इट्स ये कि ये दुनिया के अंदर पिछले 20 सालों से चल रहा है, होल यूरोप, आपके पास USA, ऑस्ट्रेलिया, कैनेडा, एवरीवेयर, और इवन एशिया के अंदर इंडिया में भी पिछले 15 साल से होलसेल मार्केट चल रही है। सो ये हर जगह टाइप एंड टेस्टेड है, हम कुछ नया नहीं कर रहे, हम वहाँ से अडॉप्ट कर रहे हैं उन चीज़ों को, वहाँ की लर्निंग्स को अडॉप्ट कर रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं। सो बेनिफिट्स क्या होंगे एक्सपेक्टेड, ऑब्वियसली जब आपके पास मल्टीपल जनरेशन होंगे, जनरेटर्स होंगे सेल करने के लिए, तो उसमें आपके पास ऑप्शंस क्रिएट होना शुरू हो जाएंगे कि कंपटीशन होगा, हर कोई अपनी ट्रू कॉस्ट की तरफ आएगा, एक्स्ट्रा मार्जिन नहीं रख सकेगा उसके अंदर, और रिसोर्सेज इकोनॉमिकली ऑप्टिमली एलोकेट हो जाएंगी आपके पास, और जो गवर्नमेंट है वो इससे बाहर निकलेगी, जो इतनी सब्सिडीज दे रही है, इतनी चीज़ों में उलझी हुई है, सर्कुलर डेट्स हैं पार्शली, आहिस्ता आहिस्ता अगर हम इस चीज़ के ऊपर आ जाते हैं तो ये स्लोली एंड ग्रेजुअली इन चीज़ों से हम बाहर निकल आएंगे। तो ये इसके डिफरेंट बेनिफिट्स होंगे, और प्लस आपके पास ये कि जनरेटर्स में जो कि जनरेट कर रहे हैं बिल्कुल उस एंड पे कंपटीशन होगा, देयर आर मल्टीपल जनरेटर्स, और जो आपके पास सप्लायर्स हैं, रिटेलर्स हैं, वहाँ पे भी आपके पास कंपटीशन होगा कि डिफरेंट प्लेयर्स होंगे जो कि सप्लाई कर रहे होंगे। और ये ऑलरेडी अगर आप लोगों के, वही मैं बात कर रहा हूँ कि अगर आप लोगों के मतलब रिलेटिव्स हों, आप लोग खुद बाहर गए हों, तो यू कैन चेक के UK में और ऑस्ट्रेलिया में और जगहों पे उनके पास एक हाउस होल्ड के पास भी मल्टीपल ऑप्शंस होते हैं, जैसे आपके पास लोकल केबल के या इस तरह के ऑप्शंस होते हैं कि यार मैं किसी से भी केबल नेट ले सकता हूँ, मैं इसी तरह बिजली भी ले सकता हूँ। तो सिस्टम में ट्रांसपेरेंसी बढ़ जाएगी, आपके पास मार्केट फेयर हो जाएगी, और सिस्टम ऑपरेटर उसको रन करेगा, किसी जनरेटर को फेवर नहीं करेगा बल्कि इकोनॉमिकली ऑर्डर के अंदर रन करेगा ताकि कॉम्पिटिशन जो है वो चल सके। और अल्टीमेटली ये उसी को एक चार्ट की सूरत में है कि जनरेटर एफिशिएंट होंगे, प्रोडक्शन कॉस्ट डिक्रीज होगी, तो मार्केट बेहतर होगी, कंज्यूमर्स को प्राइस कम मिलेगी, और इससे इकोनॉमिकल बेनिफिट्स होंगे ओवरऑल, और प्राइस कंज्यूमर्स की अल्टीमेटली जनरेटर्स की वजह से कम हो रही होती है, क्योंकि आपके पास जो कॉस्ट होती है ऑलमोस्ट 70% आपके टैरिफ की वो जनरेशन की होती है, तो अगर जनरेशन कम हो जाएगी तो खुद ब खुद प्राइस टू कंज्यूमर्स भी आपके पास कम होना स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे आपके पास एक बैकग्राउंड हमने काफ़ी कवर कर लिया है, नाउ वी आर डिस्कसिंग कि इलेक्ट्रिसिटी में कितने किस्म की मार्केट स्ट्रक्चर हैं। सो देयर आर 4 मॉडल्स इन इलेक्ट्रिसिटी मॉडल, इलेक्ट्रिसिटी मार्केट्स। वन इज कॉल्ड मोनोपली, ऑब्वियसली जिसको वर्टिकली इंटीग्रेटेड भी कहा जाता है या एरिया वाइज मोनोपली भी कहा जाता है। सेकेंड इज परचेजिंग एजेंसी, जो कि इस टाइम पाकिस्तान का जो मॉडल है इट इज मोनोपली प्लस परचेजिंग एजेंसी वाला मॉडल है। और इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप होता है दैट इज कॉल्ड होलसेल कॉम्पिटिशन, और फाइनली जो आपके पास बिल्कुल फाइनल स्टेप है दैट इज कॉल्ड रिटेल कॉम्पिटिशन। तो जो फर्स्ट स्टेप है आपके पास मोनोपली में, जैसे कि मतलब जनरेशन ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन एक ही कंपनी के पास है, फॉर एग्जाम्पल के इलेक्ट्रिक यहाँ पे कर रही है, या आपके पास ये हो सकता है कि जनरेशन ट्रांसमिशन एक के पास हो, या जनरेशन जैसे हमारे यहाँ जेनकोज या वापडा के पास है, ट्रांसमिशन NTDC के पास है,
डिस्को उसके पास सिंगल टेरिटरी है, कोई और उसमें नहीं जा सकता. तो दीज आर डिफरेंट ट्रेडिशनल मॉडल जो के पाकिस्तान में वर्क कर रहे हैं. और एग्जैक्टली जो पाकिस्तान में इस टाइम डिस्कोस के बिहाफ पे जो मॉडल चल रहा है दैट इज कॉल्ड परचेजिंग एजेंट. देर इज अ वन कंपनी कॉल्ड CPPAG, होप सो आपने उसका नाम सुना होगा. दैट इज कॉल्ड सेंट्रल पावर परचेजिंग एजेंसी. सो वो क्या करती है कि वो तमाम डिस्कोस के बिहाफ पे तमाम IPP से या वापडा से या सबसे वो जनरेशन को खरीदती है और वो आगे डिस्ट्रीब्यूशन को दे देती है. मतलब देर इज नो फिजिकल थिंग. ये सब ट्रांजेक्शन जो हैं इट्स फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन. फिजिकली तो आपके पास बिजली जो है वो जनरेशन से ट्रांसमिशन नेटवर्क में जाती है NTDC की और वहाँ से डिस्ट्रीब्यूशन में. बट उसकी जो सारी फाइनेंशियल चीज़ें हैं उनको हैंडल करती है CPPAG. दैट इज़ कॉल्ड परचेजिंग एजेंट. इस परचेजिंग एजेंट के बहुत से ड्रॉबैक्स हैं जो कि इस टाइम पाकिस्तान में हम देख रहे हैं कि मतलब जो भी IPP जो भी जैसा भी आएगा उसको हम इस टाइम कॉस्ट प्लस टैरिफ देते हैं पाकिस्तान में. देते थे, अब चीज़ें चेंज हो रही हैं. तो उसमें वो अल्टीमेटली CPPAG को उससे खरीदना ही खरीदना है. वो फोर्स होकर उससे खरीद रही है और आपके पास कोई ऑप्शन भी नहीं है. और अल्टीमेटली वो पूरी कॉस्ट जो है वो उसको ट्रांसफर कर रही है आगे. मतलब उसका रोल कुछ ऐसा खास नहीं है सवाई एक फाइनेंशियल सेटलमेंट के. वो पूरे का पूरा आपके पास जो कॉस्ट उसकी आ रही है वो एज इट इज कंज्यूमर्स को ट्रांसफर कर रही है. और आपके पास बहुत ज्यादा डिटेल इंफॉर्मेशन जो है वो कंज्यूमर के पास किसी के पास मार्केट की नहीं होती. और आपके पास जो रिजल्ट्स हैं इकोनॉमिकली वो भी बहुत ज्यादा इनएफिशिएंट होते हैं इसके अंदर. फिर अल्टीमेटली आपके पास जो है जिसपे अब हम जा रहे हैं दैट इज होलसेल मार्केट. होलसेल मार्केट में क्या होता है कि देर इज अ सेंटर पॉइंट दैट इज जिसको हम होलसेल मार्केट कह रहे हैं, जिसको कोई प्लेटफॉर्म भी कह सकते हैं, जहाँ पे आपके पास सारे जो जनरेटर्स होते हैं वो वहाँ पे अपनी बिजली को सेल आउट करते हैं और वहाँ से आपके पास डिफरेंट डिस्कोस खरीदते हैं. और लार्ज कंज्यूमर्स भी यहाँ से डायरेक्ट खरीदते हैं, जो कि एक चेंज है होलसेल मार्केट में, जिसको हम BPCs भी कहते हैं, बल्क पावर कंज्यूमर्स. वो यहाँ से डायरेक्ट बिजली खरीदते हैं और यहाँ से आपके पास जो लार्ज कंज्यूमर्स हैं वो डायरेक्ट खरीदेंगे और डिस्कोस जो हैं अपने अपने कंज्यूमर्स को सेल आउट करेंगे. दिस इज कॉल्ड CTBCM का जो स्टेज वन इन्होंने नेप्रा जो लॉन्च कर रही है वो ये है कि पहले हम फर्स्ट स्टेप में इस लेवल पे आएंगे. सो देर आर थ्री एंटिटीज जो कि इसमें इन्वॉल्व होंगी होलसेल मार्केट को सेंटर में प्ले करने के लिए. दैट इज कॉल्ड ISO, इंडिपेंडेंट सिस्टम ऑपरेटर, इसको हम डिस्कस करेंगे, ट्रांसमिशन सिस्टम सर्विसेज प्रोवाइडर है और मार्केट ऑपरेटर है. तो ये आपके पास होलसेल मार्केट में आपके पास डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्ट करेंगे. लार्ज कंज्यूमर्स भी डायरेक्ट जनरेटर से खरीदेंगे, डिस्कोस भी डायरेक्ट जनरेटर से खरीदेंगे और इसमें से जो पावर सॉरी सेंट्रल परचेजिंग एजेंसी का रोल खत्म हो जाएगा. इसमें आपके पास बहुत से बेनिफिट्स आपके पास क्या होंगे. स्लाइड चेंज हो रही है जरा सा, थोड़ा आई डोंट नो, थोड़ा सा हैंग हो रहा है. सो हम इसके बहुत से बेनिफिट्स आपके पास क्या क्या हैं कि एक तो ये कि इसमें एक इंडिपेंडेंट सिस्टम ऑपरेटर होगा जो कि ये मैनेज करेगा कि आपके पास सारे जनरेटर्स जो हैं वो एफिशिएंटली रन करें और उनको एक इकोनॉमिकली रिलायबल तरीके से चलाया जाए, सिस्टम को भी रिलायबल तरीके से चलाया जाए. सेकेंडली आपके पास जो मार्केट ऑपरेटर होगा जो कि एक नया रोल है, वो मार्केट ऑपरेटर एक कमर्शियली ट्रांजेक्शन को सेटल करेगा इस मार्केट के अंदर. लाइक एक बल्क पावर कंज्यूमर डायरेक्ट खरीद रहा है जनरेटर से, तो उनके कोई आपस में कंफ्लिक्ट आ जाते हैं, उनके कोई आपस में प्राइस पे कोई चीज़ें आ जाती हैं, तो मार्केट ऑपरेटर एक ऐसी एंटिटी होगी जो कि उसको सेटल करेगी. और ट्रांसमिशन सिस्टम ऑपरेटर, ट्रांसमिशन सिस्टम वो होगा जो कि जनरेटर्स को कनेक्ट करेगा डिस्ट्रीब्यूशन से. तो दैट इज़ NTDC जो कि ऑलरेडी हमारे पास मौजूद है, वो इसी तरीके से चल रही होगी. सो यस, तो आपके पास अल्टीमेटली जो फाइनल स्टेप होता है वो दैट इज कॉल्ड रिटेल कंपटीशन. रिटेल कंपटीशन में क्या होता है कि डिस्कोस जो हैं वो डायरेक्टली बिजली सेल नहीं करती, बल्कि वो सिर्फ वायर बिजनेस कर रही होती हैं. मतलब सिर्फ अपनी तारें देती हैं यूज़ करने के लिए, जैसे कि अभी NTDC करता है. NTDC ट्रांसमिशन में सिर्फ अपनी वायर्स को यूज़ करने के पैसे लेता है. दैट इज़ कॉल्ड यूज़ ऑफ सिस्टम चार्जेस. सो सेम गोज टू आपके पास डिस्कोस के, वो सिर्फ पैसे लेंगी वायर्स पे बिजली गुजारने के. और रिटेलर्स जो होंगे दरमियान में, न्यू कंपनीज होंगी जिनको हम सप्लायर या रिटेलर्स कहते हैं, जो कि होलसेल मार्केट से बिजली खरीदेंगी और कंज्यूमर को भेजेंगी. तो एक कस्टमर के पास मल्टीपल रिटेलर से बिजली खरीदने का ऑप्शन होगा, हर कस्टमर के पास डिफरेंट रिटेलर से बिजली खरीदने का ऑप्शन होगा. लार्ज कंज्यूमर जो होंगी वो डायरेक्टली आपके पास उसी तरीके से होलसेल मार्केट से खरीद रहे होंगे. तो ये आपके पास इस टाइम मतलब
यूरोप में और काफी जगहों पे ये मॉडल इम्प्लीमेंट है, और सीटीबीसीएम का जो अल्टीमेट मॉडल है जिसको स्टेज टू कह रहे हैं कि यार अगर हम स्टेज वन इंशाल्लाह मतलब होप सो नेक्स्ट 3-5 ईयर्स कब हम उस पर स्टेबल होते हैं जाके, तो जब वो स्टेबल हो जाएगी तो देन स्लोली वी विल मूव टू सीटीबीसीएम स्टेज टू, जिसमें अल्टीमेटली रेजिडेंशियल कस्टमर्स को भी ये ऑप्शन जो है वो मिलेगा कि यार वो भी बिजली मल्टीपल सप्लायर से ले सकें। सो इसके क्या बेनिफिट्स होंगे? इसके बेनिफिट्स अल्टीमेटली होलसेल में तो हम देख चुके हैं कि बल्क कंज्यूमर्स को मल्टीपल ऑप्शन मिल जाएंगे कि यार वो अपनी मर्जी के जनरेटर से बिजली खरीद सकेंगे, बट इसके अंदर क्या होगा, एक आम घर पे भी, एक आम कॉमन कंज्यूमर को भी ऑप्शन मिल जाएगा कि वो भी मल्टीपल जो है वो सप्लायर से बिजली खरीद सकें। सो आपके पास जो रिटेल कंपटीशन है, ऑफ कर दूं ताकि ये, अच्छा तो रिटेल कंपटीशन में इसमें एक चीज जो अब रह गई है जिसको हम क्विकली कवर करें ताकि हम आगे बढ़ें, टाइम भी कम है। अच्छा ये इस पे ये मेरे पास रिमेनिंग मीटिंग टाइम आ रहा है तो आई थिंक ये 5 मिनट्स में एंड हो जाएगा शायद, ये जो जूम लिंक है तो हम इसको सेम लिंक पे सब लोग दोबारा ज्वाइन कर लें, सो वी विल कंटिन्यू। सो नाउ वी आर सीइंग के व्हाट आर द करेक्टर्स इन द प्ले, कि ये जो पूरी पावर मार्केट है, ये जो इसका एक पूरा शो चलता है पावर, घर तक बिजली आ रही है, इसमें कितने किस्म के करेक्टर्स इन्वॉल्व हैं और ये किस तरीके से क्या क्या इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। सो हमें 3-4 का तो मोटा मोटा पता है, जिसमें हमने कहा कि यार जेनकोज होती हैं जो कि जनरेशन कर रही हैं, आईपीपीज हों, इसी तरह ट्रांसकोज हैं जो कि ट्रांसमिशन दे रही हैं, एनटीडीसी वगैरह, डिस्कोज हैं जो कि हमें बिजली डिस्ट्रीब्यूट कर रही हैं, और फाइनली कंज्यूमर्स हैं लार्ज या स्मॉल कंज्यूमर्स। बट जब आप फुल अनबंडलिंग पे चले जाते हैं, होलसेल मार्केट में आ जाते हैं और होलसेल के बाद अल्टीमेटली रिटेल मार्केट में आ जाते हैं, तो वहां पे कुछ नए आपके पास आपको प्लेयर्स नजर आते हैं जो कि ये ब्लू में यहाँ पे आपके पास शो हो रहे हैं, कि जो कि इनके फिजिकल एसेट्स नहीं होते। फिजिकल ऑरेंज कंपनीज के पास फिजिकल एसेट्स होते हैं, लाइक जनरेशन कंपनी उसके अपने पावर प्लांट्स होंगे, चाहे वो रिन्यूएबल हो, हाइड्रल हो, कोल हो, कुछ भी। डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज जो होंगी उनके पास जो है ऑब्वियसली उनका वायर्स होंगी, पूरी बिछी हुई है, ट्रांसफार्मर बिछे हुए हैं जगह जगह, मतलब पूरा सिस्टम है। ट्रांसमिशन वालों के पास ट्रांसमिशन का सिस्टम है, कंज्यूमर्स का अपना घर है, अपना सिस्टम है, जहाँ पे ये सब फिजिकल है। बट देयर आर नॉन फिजिकल एंटिटीज, वन इज कॉल्ड इंडिपेंडेंट सिस्टम ऑपरेटर, जो कि मैंने आपको बताया कि एक ऐसा रोल है जो कि हर वक्त सप्लाई और डिमांड को बैलेंस कर रहा होता है। क्या एक जगह पे आप बैठे हुए ऑफिस में, जहाँ पे पूरे पाकिस्तान का डेटा एक जगह पे आ रहा है कि यार इस टाइम कितनी जनरेशन हो रही है, कितनी डिमांड है, ट्रांसमिशन वालों का डेटा, डिस्ट्रीब्यूशन वालों का डेटा, और आप उसको मैनेज कर रहे होते हो कि आप जनरेशन और सप्लाई और डिमांड को बराबर कर सकें, जो कि इस टाइम एक कंपनी है एनपीसीसी, नेशनल पावर कंट्रोल सेंटर, जो कि अंडर द एनटीडीसी आती है, जो कि इस टाइम कंट्रोल करती है पूरे पाकिस्तान में, बट अल्टीमेटली एज पर द सीटीबीसीएम प्लान ये एक अलग, इसको इंडिपेंडेंट सिस्टम ऑपरेटर बना दिया जाएगा। फिर आपके पास मार्केट ऑपरेटर है, जो कि मैंने बात की कि जो कि फाइनेंशियल सेटलमेंट करती है, जो कि कोई भी आपके पास अनबैलेंसेस आते हैं तो उसमें जो भी उसके पैसे बनेंगे, नॉट विद रिस्पेक्ट टू किलोवाट आवर या मेगावाट आवर, उसके पैसे किसकी तरफ कितने बनते हैं, वो जो फाइनेंशियल सेटलमेंट है वो मार्केट ऑपरेटर करेगा, जो कि अल्टीमेटली सीटीबीसीएम में एक नया रोल सीपीपीए ये रोल करेगा, एज अ मार्केट ऑपरेटर प्ले करेगा। फिर रेगुलेटर, हमें पता है हमारे यहाँ का रेगुलेटर नेपरा है, जो कि रेगुलेट करता है मार्केट को, रिटेलर्स वो हैं जो कि सप्लायर्स हैं जो कि कॉमन कंज्यूमर को सप्लाई करेंगे, जो कि अभी नहीं है पाकिस्तान में, बट अल्टीमेटली एक टाइम के बाद रिटेलर्स क्रिएट होंगे। तो ये डिफरेंट एंटिटीज होंगी, इसको थोड़ा थोड़ा हम जल्दी से देख लेते हैं। जनरेटिंग कंपनीज वी नो इस पर ज्यादा हमें जरूरत नहीं है, बट असल यही है कि कॉम्पिटिशन सबसे ज्यादा जनरेशन में ही आएगा, कि कौन सस्ते फ्यूल पे बनाता है, किसका मोर एफिशिएंट प्लांट है, कितनी एफिशिएंसी वाला प्लांट है उसमें, फिर रिन्यूएबल भी हैं, हाइड्रल भी हैं, कोल भी हैं, कौन किस तरीके से कम्पीट करता है, तो दिस इज वन एंटिटी। अनदर इज डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी। डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी में जब रेगुलेटेड बिजनेस होता है जैसे अभी चल रहा है, तो उसमें डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज ही सप्लाई कंपनीज भी होती हैं, लाइक अभी के ही है, लेस्को है, हेस्को है, वो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज भी हैं, मीन्स वायर कंपनी भी है और सप्लायर भी है, बिजली भी वही देती है। बट जब अल्टीमेटली आप रिटेल में चले जाओगे तो ये लोग सिर्फ जो है वो वायर को ऑपरेट कर रही होंगी, बट सप्लाई नहीं कर रही होंगी आपके पास, और मोनोपोली इनकी नहीं होगी। रिटेलर्स वो होंगे जो कि आपके पास जनरेटर से बिजली खरीदेंगे और कंज्यूमर्स को बिजली दे देंगे, इनके कोई एसेट्स खुद नहीं होंगे,
बल्कि ये दरमियान में पैसे पे करेंगे उनको उनकी तारें यूज करने के, उनकी वायर से बिजली गुजारने के, और कंज्यूमर्स के पास एक अच्छा ऑप्शन क्रिएट होगा कि वो इनसे ले सकें और इसमें डिफरेंट सर्विसेज वो प्रोवाइड कर सकें। मार्केट ऑपरेटर क्या होगा? मार्केट ऑपरेटर ये यहाँ लिखा हुआ है बिड्स एंड ऑफर्स को बैलेंस करके ये देखेगा कि यार जो भी अनबैलेंसेज आ रहे हैं उस टाइम पे मार्केट प्राइस क्या थी, उस मार्केट प्राइस के ऊपर कितनी पेमेंट्स बायर या सेलर्स की बन रही हैं, और एक न्यूट्रल पार्टी होगी जो कि किसी भी जनरेटर के किसी भी डिस्को के दरमियान या जनरेटर और बीपीसी के दरमियान कोई प्रॉब्लम आती है उसको वो हैंडल करेगी कि यार इसको हम एज अ फेयर उसको हम रिजॉल्व कर सकें, एक दरमियान में एक थर्ड पार्टी एंटिटी होगी। इसी तरह इंडिपेंडेंट सिस्टम ऑपरेटर आपके पास क्या है, जो कि हर वक्त लोड और जनरेशन को बैलेंस कर रहा है, हर वक्त जनरेशन को सप्लाई और डिमांड को बैलेंस कर रहा है और आपके पास रिलायबिलिटी को इंश्योर कर रहा है कि आपके पास कोई भी ट्रांसमिशन लाइन ओवरलोड ना हो जाए, कोई भी जनरेटर ओवरलोड ना हो जाए, हर इन चीज़ों को बैलेंस कर रहा होता है। तो यहाँ पे हम ब्रेक लेते हैं, मेरा ख्याल है कि ये वो एंड हो रही है मीटिंग एंड हम सब इसको दोबारा से ज्वाइन कर लेते हैं सेम लिंक पे ताकि हम यहीं से आगे बढ़ सकें। थैंक यू, काइंडली इसको रीस्टार्ट कर लें प्लीज़।